हेलो जी, नमस्ते जी, कैसे हैं आप सब? होप यू गाइस आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। गाइस, आपके घर पे माइक्रोवेव है और आपको उसे साफ करना है, बट आपको पता नहीं कि उसे साफ कैसे करते हैं। डोंट वरी, आई विल टीच यू हाउ टू क्लीन माइक्रोवेव। लेट्स जंप इनटू द वीडियो। माइक्रोवेव में भी बहुत सारी गंदगियां हो चुकी हैं, ये देखिए अंदर में भी पूरा गंदा हो चुका है। तो अभी मैं इसको क्लीन करने वाला हूँ। तो अभी आप इसका हालत देखो, ये तो बाहर की हालत है, अंदर की हालत देखो। ये हाफ नींबू काट करके आप इसको पानी में डाल दो और इसको आप डाल दीजिए माइक्रोवेव के अंदर। यहाँ पे पहले इसको माइक्रोवेव कीजिए 10 मिनट के लिए। ओके, अभी भी 1 मिनट 17 सेकंड बाकी है। बाउल के अंदर पानी में नींबू डालने के बाद इसको 10 मिनट माइक्रोवेव कीजिए और 10 मिनट इसको चलने दीजिए। ओके, देखिए अभी इसने बीप दे दिया है कि कंप्लीट हो चुका है। 10 मिनट इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। अब इसको खोलेंगे, जो इसके अंदर बाउल है उसको हम बाहर निकालेंगे, जस्ट लाइक दिस। अभी इसको क्या करेंगे, हम थोड़ा देर अभी खुला छोड़ देता हूँ ताकि इसके अंदर का जो हीट है वो बाहर निकल जाए। जब ये ठंडा हो जाए तो इसके अंदर की ये सारे सामान बाहर निकाल लीजिए। इसको अच्छे तरीके से पहले आप साफ कर लीजिए, इसको मत भूल जाइएगा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। जहाँ पे भी ज़्यादा जंग लगा हुआ सा दिखे या फंगस जैसा दिखे आपको, वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा रगड़िए आप। जब आप इसको धो लें तो थोड़ी देर के लिए इसको ड्राई होने के लिए बाहर ही कहीं पे खड़े करके छोड़ दें ताकि सारा पानी जो इस पे लगा है वो सब निकल जाए। जब आप इसको डिश वॉशर से अच्छे तरीके से धो दें, उसके बाद इस तरह का एक किचन क्लीनर लें जिसके थ्रू आप इसको इजीली वाइप कर सकते हैं। अगर आपके घर पे ये नहीं है तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप नॉर्मल कपड़े से भी इसको पोंछ सकते हैं। बनाना चाहिए। सो गाइस देखिए, माइक्रोवेव पूरी तरह से क्लीन हो चुका है। पहले आपने देखा था जैसा था और अभी आप देखिए कि किस तरह का ये बिल्कुल ब्रांड न्यू, जिस तरह से कंपनी से आती है वैसा हो चुका है, चमकता हुआ एंड कम्प्लीटली हाइजीनिक। यहाँ पे कितने सारे फंगस लगे हुए थे, सब निकल गया। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया क्योंकि आई ओन द माइक्रोवेव बट आई हैव नो आइडिया कि इसको क्लीन कैसे करते हैं। मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखा, देन आफ्टर आई थॉट कि आई शुड मेक अ वीडियो फॉर यू गाइज। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस video. If you find this helpful for yourself, then please do subscribe to my YouTube channel and मेरे और भी ब्लॉग्स वाले वीडियोस हैं उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।